بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں 92@8 وتھ سعدیہ افضال. ناظرین, پاکستان کی سیاست انتہائی ہی انپریڈکٹیبل ہے. کسی بھی لمحے کسی بھی موڑ پر کس طرح سے تبدیل ہو جائے, یہ بھرپور صلاحیت پاکستان کی سیاست میں پائی جاتی ہے. دھرنے کے دوران اگر وفاق کی بات کریں, پاکستان مسلم لیگ نواز کی جو حکومت جو پنجاب کو بھی رول کر رہے ہیں اور وفاق کو بھی, جو ہمیں انسٹیبل نظر آئی, لیکن جیسے ہی دھرنا ختم ہوا اور ساری اپوزیشن پارٹیز نے پارلیمنٹ کے اندر ان کا ساتھ دیا تو دوبارہ سے مستحکم ہوتی اور مضبوط ہوتی نظر آئی. لیکن اب پاناما لیکس کے آنے کے بعد وہی حکومت وہی جماعت جو ہے وہ ایک بار پھر سے پریشر میں نظر آ رہی ہے. اسی طریقے سے ہم کراچی کی بات کریں, پاکستان کے سب سے بڑے شہر کی بات کریں, تو وہاں رول کرنے والی جماعت متحدہ قومی موومنٹ, جس کو کافی عرصے سے وہاں کوئی ٹف ٹائم نہیں دے سکا تھا, 2013 کے انتخابات میں اس کا ووٹ بینک ہمیں کم ہوتا نظر آیا. پاکستان تحریک انصاف کے ہاتھوں, پاکستان تحریک انصاف کو موقع ملا, وہ بھی اپنی گرفت جو ہے وہ کمزور کر چکی ہے کراچی کے اندر, اور یہ عوام نے بھی تجزیے کیے ہیں اور سیاسی مبصرین نے بھی تجزیے کیے ہیں. ساتھ ہی ساتھ متحدہ قومی موومنٹ کے لیے مشکلات اس وقت بڑی جب کراچی آپریشن شروع کیا گیا, ان کے کارکنان کی گرفتاریاں عمل میں آئیں, 9-0 پر چھاپا مارا گیا رینجرز کی جانب سے, اور ابھی بھی وہ سلسلہ جاری ہے. لیکن سب سے بڑا چیلنج اس جماعت کو ان کے اپنے ہی لوگوں نے کیا. 3 مارچ کو مصطفیٰ کمال صاحب اور انیس قائم خانی صاحب کی وہ پریس کانفرنس جس پر تمام لوگوں کی نظریں گڑی تھیں, نظریں جمی تھیں, ٹیلی ویژن سکرینز کے آگے لوگ بیٹھے تھے, اور وہ تمام انکشافات جو ان کے اپنے لوگوں کی جانب سے کیے گئے وہ اس جماعت کے لیے یعنی متحدہ قومی موومنٹ کے لیے کافی بڑا چیلنج جو ہیں وہ بن کر سامنے آئے. آج ہم انہی تمام چیزوں پر بات کریں گے. پاک سر زمین کا جو جلسہ ہم نے دیکھا پچھلے دنوں, کراچی کی عوام نے کتنا ساتھ دیا اس جماعت کا, اس حوالے سے بات ہوگی. فیوچر کی اسٹریٹجی پر بات ہوگی, اور جو پاکستان میں جو ایشوز ہیں, خاص کر آج کل جو کرپشن کا اور احتساب کا بڑا نعرہ بلند کیا جا رہا ہے, بڑا راگ الاپا جا رہا ہے, ایسے میں پاک سر زمین جماعت کی کیا پوزیشن ہے, کیا اسٹریٹجی ہے, ان تمام چیزوں پر آج ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ کراچی میں موجود ہیں سابق ناظم کراچی, سابق سینیٹر اور سربراہ پاک سر زمین پارٹی مصطفیٰ کمال صاحب. السلام علیکم مصطفیٰ کمال صاحب. جی وعلیکم السلام. بہت بہت شکریہ سب سے پہلے تو پروگرام کے لیے وقت دینے کے لیے. آغاز میں آپ کے جلسے سے ہی کرنا چاہوں گی. پاک سر زمین ایک پارٹی جو متحدہ قومی موومنٹ کی قیادت کو آ کر نہ صرف للکارتی ہے بلکہ پورے پاکستان کی جماعت بننے کا دعویٰ بھی کرتی ہے. اب گو کہ آپ لوگوں کے پاس جلسہ آرگنائز کرنے کا ٹائم کم تھا, اس کو کم وقت میں منعقد کیا گیا, 1 ماہ کا وقت تھا, لیکن آپ کو کیا لگتا ہے, میں یہ نہیں پوچھوں گی کہ کامیاب ہوا یا ناکام ہوا, لیکن کراچی کے عوام سے جو امنگیں وابستہ تھیں وہ کس حد پوری ہوئی؟ بالکل جی, وہ ہماری ایکسپیکٹیشن سے زیادہ امنگیں ہماری جو تھیں, جو ایکسپیکٹیشن تھیں اس سے زیادہ لوگوں نے ہمیں لبیک کہا ہے, اور بالکل وی آر اوور ویلڈ, اور بڑا بہت زبردست ریسپانس دیا ہے لوگوں نے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ اب اسی تمام ریسپانس کو ہم جو ہے وہ نیچے چینلائز کر رہے ہیں, اس کی آرگنائزیشن بنا رہے ہیں, اور آئندہ آنے والے وقتوں میں آج تو ہمارے پاس تنظیم آرگنائزیشن نہیں تھی, اب آرگنائزیشن بن رہی ہے, اور آئندہ آنے والے جلسے جو ہے وہ آرگنائزیشن پھر جو ہے وہ بلڈ کر رہی ہوگی اور الیکشن میں جا رہی ہوگی. بہت ہماری طرف سے جو ہمیں ایکسپیکٹیشن تھی اس سے بہت زیادہ اچھا ریسپانس. ٹھیک ہے, انیس قائم خانی صاحب نے دعویٰ کیا تھا اس جلسے سے پہلے کہ تقریباً 5 لاکھ لوگ آئیں گے, وہ تو ہمیں نظر نہیں آیا, وہ دعویٰ سچ ثابت ہوتا, لیکن کیا وجہ ہے انہوں نے یہ دعویٰ تو کر ڈالا, کیا گراؤنڈ ریالٹی کا اندازہ اس وقت نہیں تھا یا پھر فرتے جذبات میں کہہ گئے؟ نہیں ڈیفینیٹلی جب آپ فگرز کوٹ کرتے ہیں تو مجھے میں نے نہیں سنی ہے ان کی بات کہ انہوں نے 5 لاکھ کی فگر کہیں پر کوٹ کی ہو اینی وے, لیکن ہم نے پہلے دن سے یہ کہا کہ پاکستان کراچی کا سب سے بڑا گراؤنڈ ہے یہ, اور وہ گراؤنڈ اپنا جو پنڈال تھا سارا وہ بالکل جب جلسہ اپنی پیک پہ پہنچا ہے تو گراؤنڈ سے باہر لوگ تھے, گراؤنڈ سے باہر لوگ تھے سارے, اور گیٹ جو ہے وہ کلاک ہو گیا تھا, تو جو ہماری ایکسپیکٹیشن تھی, جو ہمارے پاس جو وینیو تھا وہ وینیو اللہ کا شکر ہے کہ بالکل جو ہے وہ بھرا ہے, اور اگر 5 لاکھ نہیں تھے تو لاکھوں میں لوگ تھے. اچھا چلیں, 5 لاکھ نہیں تھے تو لاکھوں میں لوگ ضرور تھے. میں آپ کے جلسے کے حوالے سے اس لیے بھی بات کر رہی ہوں کہ جس دن یہ جلسہ ہوا پچھلے اتوار کو, اس دن 3 ایونٹس ہمارے سامنے تھے. ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کا جلسہ چل رہا تھا اسلام آباد میں, ایک طرف دھرنا تھا جماعت اسلامی کا لاہور میں کرپشن کے خلاف, اور دوسری جانب آپ لوگوں کا جلسہ تھا. ایک نئی جماعت کے لیے اور متحدہ قومی موومنٹ سے لوگ الگ ہو کر جو نئی جماعت بناتے ہیں ان کے لیے کافی اہم تھا, اور آپ لوگوں کے جلسے پر نظریں اس لیے بھی جمی ہوئی تھیں. میں آپ کو صرف اتنا بتا سکتی ہوں
हूँ कि मेरे प्रोग्राम में जो गेस्ट थे वो मुझसे सिर्फ यही सवाल कर रहे थे, ये बताइए कि पाक सरजमीन के जलसे में क्या हो रहा है, वो कितना बड़ा है। तो आप ये बताएं कि जलसा जो आप कहते हैं अवाम की उमंगे पूरी हुई, मुत्तहिदा का मूवमेंट उसको जलसी कहती है, वो कहते हैं इसी बाग़े जिना में हम ख़वातीन का कन्वेंशन भी करा चुके हैं और हमारी ख़वातीन की तादाद जो है वो आपके जलसे में आने वाले लोगों की तादाद से बड़ी ज़्यादा होती है। मैं इसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगा, सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि जब वो ये सब चीज़ें कराते थे तो हम एम क्यू में ही थे और हम ही करते थे सारी चीज़ें, और उनका जो दिल चाहे वो कहें, मुझे हमें उलझना नहीं है, हमें अपने पैगाम को आगे पहुंचाना है पर करना है। किसी को इस वाली बात के ऊपर कुछ थोड़ा सा जो है वो अगर किसी के अंदर कोई शर्म हया बाकी रह गई है तो वो थोड़ा सा ये सोच ले कि बात करने से पहले जो उनकी पार्टी थी वो अपनी इंसेप्शन की अपनी बुनियाद के अपने बनने के 2 सालों के बाद पहला जलसा करती है उस ग्राउंड पे जो कि जिसको कहते हैं निश्तर ग्राउंड, निश्तर पार्क। उस निश्तर पार्क में हमने सिर्फ जो है वो इतना बड़ा पंडाल, उस पर निश्तर पार्क हमारा इंटीरियर से जो लोग आ रहे थे हैदराबाद और ऑनवर्ड जो लोग आ रहे थे सिर्फ उनके लिए हमने पंडाल लगाया था कि वो आकर वहां पर रेस्ट करें, वो भरा हुआ था, वो निश्तर पार्क सिर्फ उन लोगों से भरा हुआ था, फिर वहां से हम उनको लेकर आ रहे थे फिर इस पंडाल में। हमें तो बने हुए 31वां दिन था जिस दिन हमने ये जलसा किया, तो और इतनी खूबसूरती थी उस जलसे की कि कोई सियासी पार्टी का पहली दफा पाकिस्तान की तारीख में कोई जलसा हो कि कोई सियासी पार्टी उसको ऑर्गेनाइज कर रही है, 31 दिनों में ऑर्गेनाइज कर रही है और उस सियासी पार्टी का वहां पर झंडा नजर ना आए, पाकिस्तान के परचम तले, तमाम जुबानें बोलने वाले, तमाम मसालिक के लोग, तमाम लोग जो वो एक साथ पाकिस्तान परचम ला रहा है, यही तो हमारा ड्रीम था और ड्रीम इज कमिंग ट्रू एक्चुअली। हमें तो उस पर हम जितना अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें वो कम है। और फिर हमारे पास कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी, मेरे पास कोई यूनिट सेक्टर और कोई जोन नहीं था, तो जितने लोग भी निकल कर आए वो खुद से आए हमारी आवाज़ सुनकर, उनको कोई लेकर नहीं आया। तो ये 2 इतनी खूबसूरत चीज़ें हुई हैं इस पूरे उसमें, इस पूरे पूरे इवेंट में कि इस पे मैं समझता हूँ कि जो वो आई मस्ट गिव क्रेडिट टू ऑल दोज वर्कर्स जो हमें 31 दिनों में जुड़े हैं, उन्होंने जिस तरह से मेहनत की है, पंडाल सजाया है, इंतजाम किए हैं, और वो लोग बहादुर लोग जो मैं खराज तहसीन के मुस्तक हैं जो अपने घरों से निकलकर अपनी फैमिलीज को लेकर वहां आए और उन्होंने अपनी सॉलिडरिटी हमारे साथ जाहिर की और फिर वो वापस गए, तो मैं उनको सलाम पेश करता हूं। वर्कर्स को आप सलाम पेश करते हैं, उन्हीं को क्रेडिट भी आप देते हैं। एक चीज मुस्तफा कमाल साहब, क्योंकि आपकी जितनी बातें मैंने सुनी, जिस तरीके से पहले दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हुई, पाकिस्तान की सियासत और पैसा ये बड़ी लाजिम व मलजूम चीजें हैं हमारे मुल्क में, और ये डायलमा भी है, कलमिया भी इसको एक तरह से कहा जा सकता है कि जो मिडिल क्लास है या जो लोअर क्लास है उनको इतनी अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलती पाकिस्तान की सियासत को देखते हुए, खास तबके को अपॉर्चुनिटीज दी जाती हैं। सो ये जो सियासत में पैसे का अमल दखल है, ये जलसे कराना, क्योंकि सवाल इस जलसे पर भी उठा कि जी ये फंडिंग कहाँ से हुई, आपने 20-25 करोड़ जो मांगे थे वो जरूरतें फिर पूरी हो गई थी आपकी, कहाँ से पैसा आया? नहीं, 25 करोड़ का तो मैंने नाम नहीं लिया था, मैंने कहा था कि 10 से 15 करोड़ के अखराजात हैं जो हमने जो है वो जो हमने कंसीव कर रखे हैं, लेकिन डेफिनेटली 10 से 15 करोड़ हमारे पास नहीं हुए। हमें जो है हमने सारा जलसा तकरीबन जो है वो 4 से 5 करोड़ रुपए में किया है और लोगों ने मैंने लोगों से गुजारिश की, मुखिया हजरात आगे आए और उन्होंने हमें पैसे दिए और हमने जो भी हमारे क्लोज लोग थे, जो भी हमारी बिजनेस कम्युनिटीज को जिनको जानते थे, उन सब लोगों ने आकर हमें कंट्रीब्यूट किया और हमने जलसा किया। हमने बहुत सारी चीज़ों को हम चीज़ें नहीं कर सके, मैं एक मिसाल मैं आपको दूँ, हमने 20 सेकेंड का एड बनाया था टीवी के लिए कि हम टीवी पर चलाएंगे 2 दिनों तक उसको, और हमने 1/4 पेज का एड बनाया था अखबार के लिए कि हम जलसे की के इश्तहार को देंगे, वो तमाम चीज़ों का अखराजात तकरीबन 2.75 करोड़ रुपए उसके अखराजात आ रहे थे। आप देखें कि हमने एड बनाने के बाद, खूबसूरत सा एड बनाने के बाद, हम टीवी पे 1 सेकंड के लिए भी उसे नहीं चला सके, अखबार में 1 कॉलम का भी इश्तिहार नहीं दे सके क्योंकि हमारे पास वो पैसे नहीं थे। अगर मैं उस पैसों को से पंडाल सजाता, बसें करता, चीजें करता, या मैं उसको जो है एड में दे देता, मेरा 1 सेकंड का जो है एड नहीं चला। अगर मैं जबकि हमारी हमारी जिंदगियों का ये बहुत अहम जलसा था, हमारी लाइफ का बहुत अहम जलसा था, हमारी स्ट्रगल का बहुत अहम जलसा था, अगर मैं ये ऐड 2 दिन और चलाता तो मैं 20-25 हज़ार क्राउड जो है वो और पुल आउट करता, लेकिन हम नहीं कर सके पैसों की नहीं होने की वजह से, फाइनेंसिस के ना होने की वजह से। तो ये सारे सिलसिला, जिसको शौक है आ जाए मेरे पास, मैं उसको सारे आपने कहा कि 4 से 5 करोड़ में ये जलसा जो है आपने ऑर्गेनाइज कराया, उन लोगों ने पैसे दिए। एक जो बात आपने कर दी है वो बड़ी अहम और बड़ी दिलचस्प बात है और मेरे
दिल के करीब बात है ये जो सियासत और पैसे की बात की। एक ब्रेक में ले लूं और ब्रेक से वापस आएंगे तो मुस्तफा कमाल साहब से बात करेंगे कि मुखैर हजरात ने एक जलसे को तो फंड कर दिया, लेकिन जिन पॉलिटिकल पार्टीज का जिस तरीके से कह रहे हैं कि 20 सेकंड का टेलीविजन पर एड नहीं चला सके, अखबारात में नहीं दे सके, तो जिन जमातों को चैलेंज करेगी ये पार्टी या जिन जमातों के साथ आने वाले दिनों में मुकाबला करेगी ये जमात, उनके एड्स आपको टेलीविजन पर भी नजर आ रहे होते हैं, उनके एड्स आपको अखबारात में भी नजर आ रहे होते हैं, और वो इस बात की दलील है कि पाकिस्तान की सियासत से ये जो पैसा है ये इतनी आसानी से जाने वाला नहीं है। तो ऐसे में पाक सरजमीन किस तरीके से सर्वाइव करेगी, इस पर बात होगी एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। मुस्तफा कमाल साहब आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे पहले बात हो रही थी सियासत में पैसे का जो अमल दखल है। मुस्तफा कमाल साहब, आप पाक सरजमीन के हवाले से कहते हैं कि आप पाकिस्तान की जमात, पूरे मुल्क की जमात इस पोलिटिकल पार्टी को बनाएंगे, तो डू यू रियलाइज कि इस पोलिटिकल पार्टी का मुकाबला फिर उन बड़ी सियासी जमातों से होने जा रहा है या होगा फ्यूचर में इलेक्शन में 2018 में, जिनके हवाले से पैसे की अगर हम बात करें तो कोई कमी नजर नहीं आती। अभी एड्स की आपने बात की थी, तो आजकल आप उठाकर देख लें आपको पीटीआई के एड्स नजर आएंगे, नून लीग के खिलाफ नून लीग के एड्स नजर चलते आएंगे आपको पीटीआई के खिलाफ, तो ऐसे में ये जो पैसे का किरदार है इस पूरे पॉलिटिक्स में, सियासत में, ये किस तरीके से आप सरवाइव कर पाएंगे? देखें, पार्टियां बड़ी और छोटी होती हैं लोगों की हिमायत से और लोगों की हिमायत ना होने की वजह से। हम जो समझते हैं कि जो हमारा पैगाम है और जो हमारा मैसेज है, जितना जितनी तेजी से और एक एक घर में जा रहा है, हम समझते हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में हम भी पाकिस्तान की बड़ी पार्टीज में से एक पार्टी होंगे इंशाल्लाह ताला। और वेरी सिंपल, हमारे पास हम एक फंड, डेफिनेटली हमारा एक अकाउंट होगा, पार्टी का एक अकाउंट होगा, वो पब्लिश होगा, हम उसकी जो है वो तमाम ऑडिट कराएंगे, उसकी रिपोर्ट छापेंगे, उसको एक्सेस देंगे, ऑनलाइन एक्सेस देंगे, और हम लोगों से रिक्वेस्ट करेंगे कि जो इसके अंदर इस पार्टी के लिए कंट्रीब्यूट करना चाहता है वो खुद से, किसी के पास जाएंगे नहीं। तो जितना पैसा होगा, जितनी चादर होगी उतने पैर फैलाएंगे, हमारे पास जितना पैसा होगा हम उसे हिसाब से जो है वो अपनी अपनी अपने अपने अखराजात करेंगे, अपनी एक्टिविटीज चलाएंगे। रेस्ट ऑल, हमें लोगों के पास जाने के लिए पैसा नहीं चाहिए होगा, एड हमें सिर्फ एड, देखें अगर एड चलाकर पार्टीज ने बड़ा होना होता या पार्टी से लोगों की हिमायत आनी होती तो फिर जो है वो मैं समझता हूँ कि फिर तो दुनिया भर में कोई तहरीक इस तरह फिर चलती नहीं। मैं समझता हूँ लोगों की दिलों पे हुक्मरानी करना, लोगों को अपने पैगाम पर अपनी तरफ रागिब करना, उनसे गुफ्तगू करना, डायलॉग करना, वो बहुत अहम है। एड जो है वो यस एक एडिशनल फैक्टर क्रिएट करता है, लोगों को एक अवेयरनेस देता है, लोगों की को एक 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 एक, एक रिकॉल कराता है, बट आप सिर्फ एड पैसा लगाकर ही जो है वो आप पार्टी को बड़ा या छोटा नहीं कर सकते। ठीक है, अच्छा, अब ये आप कहते हैं कि आपको पूरी उम्मीद है कि जिस तरीके से या जिस पेस के साथ आप चल रहे हैं, आपकी जमात चल रही है, वो बहुत जल्द बड़ी जमातों में उसका शुमार होगा, और अवाम की वजह से कोई जमात बड़ी या छोटी होती है। 2018 के इलेक्शन में क्या भरपूर हिस्सा लेगी पाक सरजमीन पार्टी, और जिस तेजी से, जिस तरीके से आपकी टीम जो है अभी विकटे गिरा रहे हैं, क्या वही विकटे हमें 2018 के इलेक्शन में भी गिरती नजर आएंगी? जी बिल्कुल, हम 2018 के इलेक्शन में भरपूर तरीके से हिस्सा लेंगे, लेकिन जहाँ तक विकटे गिराने की बात है, आप यकीन करें हमारी कोई इंटेंशन किसी के विकेट गिराना नहीं है, हम मासेस के ऊपर काम कर रहे हैं। मेरे लिए कोई नोटेबल्स इलेक्टेबल जो है वो सुप्रीम नहीं है या इंपॉर्टेंट या मेरा टारगेट ऑडियंस नहीं है किसी और के मुकाबले में, नहीं, हम लोगों के ऊपर, लोग पाकिस्तान के लोग हमारे टारगेट ऑडियंस हैं। हम नौजवानों के, जब हम अब तक हमने अपनी पहली कैबिनेट इसीलिए नहीं बनाई है कि हम सिर्फ पुराने लोगों के ऊपर अपनी कैबिनेट नहीं बनाना चाहते, अपनी सेंट्रल कैबिनेट बनाना चाहते, हम तमाम जुबानें बोलने वाले, तमाम जुबानों से ताल्लुक रखने वाले नए लोगों के ऊपर, नए और पुराने, नए लोगों की ज्यादा तादाद डालकर हम भले उनको एक्सपीरियंस ना हो लेकिन अपने साथ, हम अपने साथ अपने बराबर के ओहदों पर रखेंगे उन्हें और वो एक्सपीरियंस हासिल करेंगे, हम उनकी पहली कैबिनेट बनाना चाहते हैं। तो हमारा टारगेट पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान के नौजवान, पाकिस्तान के जो है वो प्रोफेशनल, पाकिस्तान के पढ़े लिखे लोग और पाकिस्तान के तमाम लोग हमारा टारगेट ऑडियंस हैं। तो हम किसी की विकटे गिराने नहीं आए। ठीक है, आप कहते हैं किसी के विकटे गिराने नहीं आए हैं, आप ही का एक, आपके, आपसे मंसूब किया गया एक बयान, क्योंकि आप यहाँ खुद मौजूद हैं, आप उसकी तस्दीक या तरदीद कर सकेंगे। आज टेलीविजन चैनल्स की जीनत बन रहा था टिकर्स की सूरत में कि मुस्तफा कमाल साहब ने ये कहा है कि जी जितनी विकटे गिरनी थी गिर गई, अब ग्राउंड खाली हो चुका है। तो एक तो ये फरमाइएगा कि ये वाकई आपने कहा और इससे क्या मतलब अखज किया जाए?
नहीं, मैंने कोई बयान नहीं दिया इस तरीके का, और जो वो अगर मजाक में चलते फिरते कहीं कोई बात हुई होगी तो आई डोंट नो, बट मैंने आई डिड नॉट मेक एनी स्टेटमेंट। इस हवाले से कोई स्टेटमेंट आपका नहीं है, ठीक है, चलते-फिरते कर रहे होते क्योंकि आज ही पढ़ा तो बेहतर था आपसे पहले पूछ लिया जाता। फारूक सत्तार साहब कुछ अर्सा पहले हमारे शो में थे, मुस्तफा कमाल साहब, और वो ये कहते हैं कि जी 2018 की तो बात ही ना करें पाक सरजमीन पार्टी, क्योंकि 2018 से पहले ही ये बहुत जल्दी थक चुके होंगे। फारूक भाई को जो है वो ये बात कहनी है, जाहिर सी बात है वो जहाँ की नौकरी कर रहे हैं वहाँ पे, तो उनको अगर ये वाली बातें ना करें तो उनको जो है प्रॉब्लम हो जाएगी। वैसे ही बेचारे इतने अताब में रहते हैं वहाँ पे, जब भी मैं उनको मजलूम मासूम कहता हूँ। ये तो वैसे आज क्लियर कर दीजिएगा कि बड़ा वो पंजाबी में कहते हैं कि हाथ हौला रखा हुआ है आपने फारूक सत्तार साहब की जानिब, तो ये क्या वजह क्या है? बाकी सबको तो बड़ा आप कहना चाहिए कि सब पे तनकीद हो रही होती है, बट जब फारूक सत्तार साहब का नाम आता है तो सारे आपकी पार्टी के लोग जो है वो उन्हें सलाम करने लग जाते हैं। एक तो हम किसी पे तनकीद नहीं कर रहे बहुत ज़्यादा, आप देखेंगी तो नहीं लगेगा, लेकिन फारूक भाई का मैं बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ। फारूक भाई इतने मजलूम आदमी है, मासूम आदमी है, उनके साथ अल्ताफ हुसैन साहब जो कर रहे हैं उसके बाद किसी और कुछ करने की गुंजाइश रह नहीं जाती। क्या कर रहे हैं तो सुबह शाम दोपहर जो है वो उनको जस्ट वो अभी मैं क्या बताऊँ, फारूक भाई बड़े हैं, गालम गलोज हो रही होती है उनके साथ, डांट डपट हो रही होती है उनकी, अल्लाह माफ करे किस कस्म की गालियां जो है वो बकरे होते हैं अल्ताफ हुसैन साहब। अब तो वीडियोस मौजूद हैं, ये प्रेस क्लब के बाहर उनको ढूंढ रहे थे, और जिस नाम से जिस तरह से गाली देकर उनको जो है वो ढूंढा जा रहा था, अल्ताफ हुसैन साहब लाइन पे थे। उसके बाद मुस्तफा कमाल या कोई भी उनसे हमदर्दी कर सकता है, चाहे फारूक भाई कुछ भी करें, तो फारूक भाई को इसी तनख्वाह पे काम करना है, फारूक भाई की मजबूरी है, और उनकी एम्बिशन है, हम जानते हैं बहुत सारे एम्बिशन। फारूक भाई भी खैर इसलिए सारी चीजें जो है वो बर्दाश्त कर रहे हैं, वहां पे उन पे इतना ही जुल्म हो रहा है। मुस्तफा कमाल साहब, आपकी बात को ही अगर सच समझ कर मैं अगला सवाल कर सकूं कि उन पर इतना जुल्म हो रहा है, गालम गलोच, और इतने सीनियर मेंबर हैं पार्टी के, इतने अरसे से वाबस्ता हैं, तो फिर वो पार्टी छोड़ के आप लोगों की तरफ क्यों नहीं आते? वो भी अपना शुमार बागियों में क्यों नहीं करते? वो अल्ताफ हुसैन साहब के मरने का इंतजार कर रहे हैं, और उसके बाद उनका ख्याल है कि वो पार्टी की क्यादत करेंगे। हाँ, वो जो है वो एमक्यूएम को लीड करेंगे, वो एमक्यूएम, तो मुबारक हो उनको ये वाली एमक्यूएम अल्ताफ हुसैन के पैकेज के साथ, और वो समझते हैं कि अल्ताफ हुसैन तो वहां आपको लगता है कि ये ठीक है, ये फिर इकलौते कैंडिडेट होंगे वहां पे अल्ताफ हुसैन साहब के बाद, या फिर वो नदीम नुसरत साहब भी हैं और भी लोगों के नाम आ जाते हैं? नहीं नहीं, हाँ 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 ऐसे ही आप बिल्कुल सही पहुंची है बिल्कुल। तो वहां पे चार पांच कायद हैं आज ना, जो कि अल्ताफ हुसैन साहब की सारी जो है वो चीज़ों को समझ जो है बर्दाश्त कर रहे हैं, सिर्फ इसलिए कि द मोमेंट उनकी आंख बंद हो और ये अपने अपने तौर पर समझते हैं कि ये जो है वो ये कायद हैं सारे लोग, तो इसलिए सारी चीज़ें बर्दाश्त कर रहे हैं। लेकिन इनको अंदाजा नहीं है अल्ताफ साहब जो है उस एमक्यूएम को इस काबिल ही नहीं छोड़ेंगे अपने जाने जाते जाते तक, कि ये उस किसी को चीज़ छोड़ेंगे ही नहीं, एमक्यूएम नाम की चीज़ या पार्टी नाम की चीज़, कि जिसको जिसके ऊपर ये के कायद बन सके या क्यादत बन सके, ये तो जानते हैं शैतान ने इनके ऊपर गलबा हासिल कर रखा है, उसकी क्यादत कर सके। लेकिन बिलफर्ज हाइपोथेटिकल क्वेश्चन ही है कि नदीम नुसरत साहब या किसी और के हाथ अगर क्यादत चली जाती है और फारूक सत्तार साहब जो है वो फिर रह जाते हैं, उनको कुछ उनके हाथ नहीं आता, तो फिर तो उनके पास मेरा ख्याल है आपकी जानिब आने के अलावा कोई चारा बचेगा नहीं। लोगों को एक्चुअली इन लोगों ने ना भेड़ बकरियां समझ रखा है, लोग समझते हैं ये समझते हैं कि जिस तरफ जो है वो रेवड़ को जो है वो हाँक देंगे लोग चलेंगे। और भाई लोग जो है वो बहुत बाशऊर हैं, लोग आज इस एमक्यूएम के कायद को मानने के लिए तैयार नहीं है, इनके लिए खड़े होने के लिए तैयार नहीं है, ये फारूक सत्तार को और नदीम नुसरत को कौन मानेगा? तो लोगों को ही समझते, लोगों का बेड़ा गर्क कर दिया इन्होंने, रॉ का एजेंट बना दिया पूरी कौम को, पूरी मुहाजिर कौम को इन्होंने जो है वो जाहिल बना दिया है, उनको बदतहजीब बना दिया है, पूरे उर्दू बोलने वालों को इन्होंने जो है वो एक सिक्योरिटी रिस्क कर दिया पूरे पाकिस्तान में, आज किसी को जॉब नहीं मिल सकती, किसी को सेंसिटिव पोस्ट पे जो है वो जगह नहीं मिल सकती, यही उर्दू बोलने वाला मुहाजिर जर्नैल भी बन रहा था, जज भी बन रहा था, पढ़ लिख भी रहा था, बिजनेस भी कर रहा था, आज दुनिया भर से जो है वो ये रात में तकरीर करते हैं, मुहाजिर सुबह जो है वो शर्म से सर झुकाए फिर रहा होता है, ये समझते हैं लोगों को इन्होंने कुछ किया नहीं, शहर कचरे का ढेर बन गया, अस्पतालों में दवाइयां नहीं है, लोग मारे जा रहे हैं यहां पर, ये पार्क जो है वो उजड़ गए, ये कहते हैं ये लीडरी करेंगे। भाई लोग क्या भेड़ बकरियां हैं लोग, ये पता नहीं किस दुनिया में रह रहे हैं, ये आसमानों पर रह रहे हैं,
इनको असल में इनके ऊपर शैतान गालिब आया हुआ, इनको नजर ही नहीं आता आगे, इनकी आंखों पे अल्लाह ताला ने पर्दे डाल दिए हैं, पट्टियां बांध दी हैं इनको। अभी मैं क्या बताऊं कि बस यहीं तक रहने दे, ये इनको अंदाजा नहीं लोगों के सेंटिमेंट्स का। और अभी हम है ना हमारे साथ लोग तो जो बातें कर रहे हैं, वो जो लोगों के सेंटीमेंट्स से, ठीक है, वो आप कह रहे हैं कि इनको अंदाजा नहीं है लोगों के सेंटीमेंट्स का, लेकिन उन सेंटीमेंट्स का क्या करें, वो अवाम जो लोग इनको इलेक्शन में वोट डालते हैं, वोट आज भी पड़ता है, वो रियलाइजेशन फिर कब होगी? अब नहीं पड़ रहा ना, अब नहीं पड़ रहा ना, अभी तो इलेक्शन से फारिग हुए, ये 7.5% वोट है हमें आए हुए, अभी महीना हुआ है, अभी देखें आगे आगे क्या होता है। लोगों के पास 7.5% इनके बनने की 30 साल तारीख में सबसे लोएस्ट टर्नआउट है, तो अभी तो हमें, और जबकि कोई इनके आगे खड़ा होने वाला नहीं था, तो अभी तो देखें। और फिर मैं कहता हूं सादिया, देखें मैं इस वाली बात पे बहस ही नहीं करता, मैं कहता हूं पूरे पाकिस्तान से इनको जो है वो लोग वोट दे दें, तो क्या इस बेस पे मुस्तफा कमाल अपना अपनी बात को चेंज कर लेगा ये देखकर के लोगों की हिमायत आ गई इनके साथ? नहीं नहीं, मैं सच बोलना नहीं बंद करूंगा, मैं जो सच समझता हूं, जो सब मुझे किसी इंसान से सर्टिफिकेट नहीं लेना है, मुझे कब्र में अपना हिसाब खुद देना है, मैं जो समझता हूं, जो सोच कर आया हूं, मैं और अनीस काम खानी, हम ये पूरे पाकिस्तान से भी इलेक्शन जीत जाएं, मेरे ख्याल चेंज नहीं होने वाले इनके लिए, ठीक है, मुझे मरकर अपनी कब्र में खुद जवाब देना है। ठीक है, आपके ख्याल चेंज नहीं होंगे। एक ब्रेक इस नोट पर लेते हैं, मुस्तफा कमाल साहब ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारे साथ मौजूद होंगे और कुछ और अहम सवाल जो है उनके सामने रखेंगे। स्टे ट्यून्ड। जी वेलकम बैक, प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। हम पाक सरजमीन के सरबरा मुस्तफ़ा कमाल साहब से प्रोग्राम में बात कर रहे हैं। मुस्तफ़ा कमाल साहब, पाक सरजमीन पार्टी के हवाले से फ्यूचर में क्या आप प्लान कर रहे हैं, क्योंकि आज लाहौर में भी ऑफिस खोलने की बात हुई, बल्कि रजा हारून साहब और इफ्तिखार रंधावा साहब जो हैं वो वहाँ पहुँचे भी हैं, तो पंजाब की हद तक किस तरीके से देख रहे हैं, क्योंकि ये कहा जाता है कि पंजाब एक ऐसा सूबा है जहाँ की पॉलिटिक्स जो है वो बाकी सूबों से बड़ी मुख्तलिफ होती है और बड़ी मायने खेज भी होती है, तो पंजाब में किस तरीके से खुद को मुस्तहकम करने की कोशिशें आपकी होंगी? जी बिल्कुल, हम जो है वो हर दरवाजे पे जाएंगे और हर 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 पाकिस्तानी के पास जाएंगे और पाकिस्तान के तमाम शहरों में हमारे ऑफिस होंगे, लेकिन ये जो बड़े शहर हैं कोयटा, पेशावर, इस्लामाबाद और सिंध के दूसरे बाकी बड़े शहर, और लाहौर, फिर मुल्तान है, फिर फैसलाबाद है, और पंजाब से हमें बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी हमारे पास रिस्पॉन्स है, बहुत लोग नाराज़ भी बल्कि हुए कि हम 24 के जलसे से पहले पंजाब नहीं जा सके, और हमने इनसे कह रखा था कि हम 24 के बाद पंजाब आएंगे, और आज रजा हारून भाई और इफ्तिखार रंधावा भाई गए और वहाँ पे पंजाब के साथियों ने, पंजाब के लोगों ने वहाँ पर उनका इस्तकबाल किया है, अभी ये हैं वहाँ पर और ये ऑफिस खोल रहे हैं, और इंशाल्लाह ताला लोग जिस तरह से रेस्पॉन्ड कर रहे हैं, मुझे मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं अल्लाह ताला का किस तरह शुक्रिया अदा करूं कि लोगों के दिलों में अल्लाह ताला हमारी बात डाला। और देखिए हम बात कहे क्या रहे हैं, हम क्या क्या मांगने जा रहे हैं, हम दो बातें कर रहे हैं। एक तो मैं पाकिस्तान के हर घर में जाकर ये कहूँगा, हर घर से ये कहना चाहता हूँ, हर फर्ज से, कि देखो मुझे मौका दो, मेरी बात सुनो एक दफा, और मैं तुम्हें मौका देता हूं तुम भी अपनी बात सुनाओ। मेरा अगर नजरिया आपको अगर अच्छा लगता है तो मेरी बात मानो, अगर नहीं अच्छा लगता तो हम एक बात जरूर तय करके उठेंगे कि हम अपनी दुश्मनी खत्म करके उठें, हम मसलक के बुनियादों पर, हम जुबान के बुनियादों पर, हम कौमियतों के बुनियादों पर और हम पार्टीज की भी बुनियादों पर आपस में जान लेने और जान देने की बात ना करें। मैं जहां एक साथ हम बैठे हैं गम में और खुशी में शारीक हों, एक दूसरे के एक साथ उठकर जाएं, डिफरेंट डिफरेंट लोगों को वोट डालें, वापस आएं और दोबारा गले मिलें, ये दुश्मनी खत्म करें हम लोगों से, नंबर वन। नंबर टू, ये हम ये कहने जा रहे हैं कि हमें हम इस मैनिफेस्टो पे इख्तदार इंतखाबात में जाएंगे कि हमें अगर पावर मिली, लोगों ने मैंडेट दिया, तो हम ये नहीं कहेंगे कि लोगों के मसले हम हल करेंगे, हम लोगों से ये कहने जा रहे हैं कि हमें अगर इख्तियारात मिले तो हम इख्तियारात को निचली सतह पर ट्रांसफर करेंगे, डेवोल्यूशन ऑफ पावर करेंगे, क्योंकि पानी के मसले वजीर आजम वजीर आला हल नहीं कर सकता, सेवेज के मसले वजीर आजम वजीर आला हल नहीं कर सकता, सड़कें वजीर आला वजीर आजम का काम नहीं है, स्कूल चलाना वजीरों का, MNA MPS का काम नहीं है, हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड करना वजीर आला वजीर आजम का काम नहीं है, रिक्रिएशन फैसिलिटीज, जॉब क्रिएशन और इसी तरह से कम्युनिटी पुलिसिंग, ये तमाम चीजें हमारा नस्बुल ऐन ये है कि हम ग्रास रूट लेवल पे गली मोहल्लों में, गांव में, गोटों में इन इख्तियारात को वसाइल के साथ हमें डिवॉल्व करना है, नीचे मुकामी हुकूमतों को। वही चीज जो अभी भी हम कराची में देख रहे हैं कि बल्दियाती इंतखाब हो गए लेकिन मेयर और डिप्टी मेयर का इंतखाब नहीं हुआ, सुप्रीम कोर्ट का चले ऑर्डर हो गया अब हो जाएगा, लेकिन वो मुत्तहिदा भी वहां पर यही बात करती नजर आ रही है कि जी इख्तियारात ही नहीं है तो क्या किया जाएगा।
देखें, अगर आपने मुत्तहिदा की बात कर ली है तो मुझसे आप सुन लें कि मुत्तहिदा ये सब कुछ फ्रॉड है सारा, और मुत्तहिदा के सामने मुत्तहिदा हुकूमत में थी, इनके साथ हनीमून पीरियड गुजार रही थी 2008 से 2013, और उसके बाद 2013 से 2015 तक ये हुकूमतों में रहे, इनके सामने ये इख्तियारात गए हैं। उस वक्त ये इनके मुंह में लॉलीपॉप था, ये खामोश बैठे हुए थे, क्या लेके बैठे हुए थे मुंह में ये, तो ये क्यों नहीं बोले? नंबर वन। नंबर टू ये कि इनके आमाल ऐसे हैं, ये अपने जुर्म की इनकी इतनी लंबी दास्तान है अल्ताफ हुसैन साहब की और उनके उनके हवारियों की, कि वो किसी का मुकदमा इख्तियारात का हुकूक का लड़ कैसे सकते हैं? जब जब ये बात करेंगे हुकूमत वक्त इनको इनकी चार्जशीट दिखाएगी और ये बैठ जाएंगे दुबक्कर, ये किसी के एडवोकेट नहीं बन सकते। इसलिए कि जो अल्ताफ हुसैन साहब ने, मैं आपको मिसाल दूं, अल्ताफ हुसैन साहब ने पूरे 5 साल दौर में रहमान मलिक साहब से उनकी दोस्ती रही, जब वो वफाकी वजीर दाखिला थे, रहमान मलिक साहब से उन्होंने वो 5 सालों में अगर कोई जॉब हासिल की है, कोई मरात हासिल की है, तो वो अपने भाई और अपने बहनोई के लिए कनाडा में पाकिस्तान की एम्बेसी में जो नादरा का ऑफिस है उसमें अल्ताफ हुसैन साहब ने 2 जॉब्स हासिल की। अच्छा। अपना भाई के, अपने भाई के लिए, छोटे भाई के लिए और अपने बहनोई के लिए। अब वो आदमी रहमान मलिक के उनकी पार्टी के आगे कैसे जुबान खोल सकता है? उसने अपने कारकुनों की बात नहीं की, उसने अपने शोदा की फैमिली की बात नहीं की, उसको उनको कराची का कोई आदमी नजर नहीं आया जिससे रहमान मलिक से कहकर 4 जॉबें ले लेते, जिसको एयरपोर्ट पे लगा लेते, एफआईए में लगा लेते, आईबी उनके अंडर में थी रहमान मलिक साहब के साथ, इतनी दोस्ती थी अल्ताफ हुसैन साहब की। अगर मांगा तो अपने भाई और अपने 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 बहनोई की नौकरी मांगी। वो शख्स जो है वो किसी का, लोगों को बेवकूफ तो बना सकते हैं वो, लेकिन लोगों का मुकदमा, आवाम लोगों का मुकदमा कैसे लड़ सकते हैं? उसके लिए क्रेडिबल लीडरशिप चाहिए। हम 2001 के भी लोकल गवर्नमेंट की बात नहीं कर रहे, हम आज का तो बिल्कुल फ्रॉड है, हम वो बात कर रहे हैं कि इख्तदा। देखिए, जमहूरियत मुझे पाकिस्तान के दरवाजों के, घरों के दरवाजों के बाहर चाहिए, मुझे जमहूरियत पाकिस्तान की गलियों में चाहिए, मुझे एडमिनिस्ट्रेशन पाकिस्तान की गलियों में चाहिए। आपको मैं एक मिसाल दूं, देखिए सिंध में 42,000 स्कूल हैं, 42,000 सरकारी स्कूलों का निगरान जो है वो एजुकेशन मिनिस्टर है, उसके नीचे सब ब्यूरोक्रेसी और उसके ऊपर वजीर आला है। 2 अफराद जो कि लोगों का अकाउंटेबल है, वो 42,000 स्कूल कैसे चलाएंगे, कैसे उसका जो है वो उसके हालात चेंज करेंगे? तो इस सिस्टम में देखें, लोग करप्शन की बात करते हैं, अगर एक यूनियन काउंसिल में तमाम इख्तियार हों तो जो लोगों उस यूनियन काउंसिल में रहने वाले लोग हैं उनके हाथ ही नैब के हाथ बनेंगे। अगर कोई यूनियन काउंसिल का नाजिम या काउंसिलर करप्शन करता है, अगर उसके पास दवाओं के इख्तियार हैं, अस्पतालों के इख्तियार हैं, स्कूलों के इख्तियार हैं अपने इलाकों के, पार्क और सीवरेज पानी, इसकी बात कर रहा हूं मैं, कोई कश्मीर का मसला हल करने के इख्तियार नहीं मांग रहे नीचे, मैं कोई इश्यूज जो कहने में या शायद हमारे सियासी जमातें, सियासतदानों के जलसे जुलूसों में जिनका सिर्फ जिक्र तो किया जाता है लेकिन हल की जानिब को इकदाम नहीं लिए जाते, मसला कुछ भी हो सकता है, प्रायोरिटीज का हो सकता है या फिर उस पर कभी तवज्जो ही नहीं दी गई है। आप जो बात कर रहे हैं, आपकी पार्टी का जो मंशूर है या वो चीजें जो आप साथ लेकर जा रहे हैं अवाम के पास, और अब आप कहते हैं कि पूरे मुल्क में अपना पैगाम जो है वो फैलाएंगे, एक स्टेटमेंट है फारूक सत्तार साहब का, आप बल्कि सवाल नहीं कर रही, मैं तो कहूंगी कि मुझे समझा दीजिए कि स्टेटमेंट का मतलब क्या है, अगर आपको समझ आया। वो कहते हैं कि जी आपकी पार्टी जो है वो आ तो गई लेकिन एक ये बच्चा पार्टी है जिसके कान में जो अजान है ना वो हम ही देंगे, इसका क्या मतलब हुआ? मैं इससे पहले मुझे 1 मिनट देती हैं आप, मैं एक सिर्फ गुफ्तगु करूं इस जो पहले वाले कॉन्टेस्ट से जुड़ी बात है। फर्ज करें, मैं आज थर में आप देखती हैं और पाकिस्तान के लोग देखते हैं कि बच्चे सिर्फ पीने का पानी उनको नहीं मिल रहा है, वो माएं बच्चों को पीने का पानी साफ नहीं पिला सकती, उनके हाथों में बच्चे उनके मर रहे हैं। हर साल जो है वो हजारों लोग जो है वो लुकमे अजल बन रहे हैं, उनको न्यूट्रिशन नहीं है, उनको गजा नहीं है। मैं उस मां को जाकर ये नारा लगा सकता हूं कि मैं कश्मीर का मसला हल कराने के लिए आया हूं, मैं सऊदी अरब फौज भेजने के लिए आया हूं, मैं अमेरिका से ताल्लुकात ठीक कराने के आया हूं, जो मां अपने बच्चे को पानी साफ नहीं पिला सक रही। आप डायलेमा देखें इस मुल्क का, डाइकोटमी देखें कि एक तरफ जो है वो ये पोलियो के वैक्सीन की ड्रॉप पिलाने वाली जो के हेल्थ वर्कर्स हैं उनको देने के लिए तनख्वाहें नहीं है 6-6 महीने से, लेकिन हम $2 बिलियन का के मैस ट्रांजिट को बना सकते हैं। मतलब एक तरफ थर में बच्चों को पीने का साफ पानी नहीं है लेकिन हम जो है वो अरबों हजारों अरब रुपए के जो है प्रोजेक्ट बना सकते हैं, ये फ्रॉड है सारा कुछ, ये फ्रॉड है। मैं कहता हूं कि
मुझे बड़ा लीडर नहीं बनना, मुझे अमेरिका रूस चाइना की बातें नहीं करनी भाई, मुझे पानी की बात करनी, मुझे छोटा लीडर बनना है, मुझे लोगों के पानी के सीवरेज के सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट के लोगों की जॉब के मसाइल को हल करना है, मुझे बड़ी बड़ी बातें बैठ कर टीवी पर नहीं करनी। तो मैं तो यही मैसेज लेकर जाऊंगा। अब बात कर लेते हैं फारूक सत्तार साहब के उस बयान के ऊपर। फारूक सत्तार साहब को पूछिए कि उनको खुद भी समझ में आई ये वाली बात जो बात कर रहे हैं, और मेरे पास तो इसका इतना जबरदस्त जवाब है, इतना जबरदस्त जवाब है, मैं आपको एम्बेरस नहीं करना चाहता, आपका लाइफ पोएम है कि मेरे जुबान से बात निकलेगी तो फिर आप जो है, चूंकि मेरा आपसे के साथ पहला ये पोएम है, कभी मैं आपको जो है रिकॉर्डिंग में ये वाली बात, इस वाली बात का जवाब दूंगा, और उसमें फिर आपके पास ये हाथ में होगा आपके कि आप इसको एडिट कर लें या सारी चीज कर लें। फारूक साहब की, फारूक सत्तार साहब की हिस्ट्री मैंने आपको बता दी, वो मासूम है, मजलूम है, वो आपको मैंने बता भी दिया इससे पहले वाले सवाल में कि भाई सुबह शाम दोपहर जो अल्ताफ हुसैन साहब के साथ वो कर रहे हैं, जो उनके साथ अल्ताफ हुसैन साहब कर रहे हैं, जिसकी ऑडियोज और वीडियोज भी अब लोगों को भी मौजूद है, उसके बाद फारूक भाई का डेफिनेटली दिमागी तवाजुन तो आप कहते हैं उनको खुद भी समझ नहीं आया होगा, ठीक है, लेकिन अब वो इतने मजलूम है, इतने मासूम है, तो उन्हें डरा कौन रहा है फोन करके या उनके दीगर कारकुनों को जमात के? वो कहते हैं, ख्वाजा इजहार भी जिक्र करते हैं कि पता नहीं किन नंबरों से लोग फोन कर देते हैं, पाक सरजमीन के लोग फोन करते हैं और दीगर पता नहीं कहां कहां किस किस का वो नाम लेते हैं, ये नहीं बताते कि ऑब्वियसली किस शख्स ने किया, लेकिन ये जरूर कहते हैं कि पाक सरजमीन ज्वाइन करने का कहते हैं, वफादारी तब्दील करने का कहते हैं, तो क्यों डरा रहे हैं आम मजलूम और मासूम लोगों को? अच्छा, मजे की बात है, मैं आपको चैलेंज करता हूं, इन सब लोगों को बुलाएं, बोला अपना फोन लेकर आओ। हेलो, आवाज आ रही है आपको? जी जी आ रही है। इन सब लोगों को बुलाएं और मुझे बुलाओ, इनको बोला अपना फोन लेकर आओ। मैं इनको बोलता हूं कि जो है वो अपने फोन दिखाओ कि कॉल जो है वो नहीं, वो फारूक सत्तार साहब ने कहा वो अननोन नंबर से आई थी, वो प्राइवेट नंबर था, ऊपर नंबर नहीं आया, वो अननोन वो नंबर, ये पहले कॉल करते हैं, इनकी मिस कॉलों के ऊपर वो जवाब दे रहे होते हैं, सब लोग एजेंसी से सेटअप में, ये सुबह शाम दोपहर उनको कॉले करते हैं कि भाई हमारी बातों को सीरियस मत लेना, अल्ताफ हुसैन साहब का जो है वो हिसाब किताब ठीक नहीं है, वो जो बोलते हैं उससे हमें रिलेट नहीं करना, ये सब सेटिंग में, ये सब लोग ये वही सारी बातें कर रहे हैं जो जिनको कॉलें जा रही, जिन्होंने खुद मिस कॉलें की हुई है उनको, उनकी कॉलें आती हैं, ये अपना फोन दे दें आपको जरा एक मिनट के लिए, और आप देख लें कि इनकी आउटगोइंग कॉल कितनी है और इनकी रिसीविंग कॉल कितनी, नंबर वन। लेकिन मैं ये मसला हल कर देता हूं, चूंकि आपने सवाल किया, मैं इनको कहता हूं भाई साहब आप इतने अच्छे नहीं है, आप जो एक लिस्ट देके, हम जो है वो कोई आपके लिए यहां पर बैठे पड़े हुए हैं कि इंतजार करें ना करें, आप एक लिस्ट दे दे जिनको कॉलें आ रही हैं, जिनको आप समझते हैं इनको बड़ा खतरा है, मैं ऐलान कर देता हूं आप समेत के जो वो हम इनको लेंगे नहीं अपनी पार्टी में, तो फिर तो कोई कॉल नहीं कर सकेगा ना, मैं पब्लिकली ऐलान कर देता हूं, अब क्या मसला है फिर? मसला खत्म है फिर? ठीक है, चलें, आप कहते हैं लिस्ट दे दें और फिर आप कह देंगे इनको कोई कॉल नहीं जाएगी। एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं, मुस्तफा कमाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। नहीं नहीं नहीं, कॉल नहीं, कॉल नहीं है, कॉल नहीं, मैं कह रहा हूँ कि भाई हम इनको लेंगे नहीं, कॉल लेंगे नहीं, कॉल हम करवा रहे हैं, तो हम वो कहते हैं आप लिस्ट दे, आप ये कह रहे हैं कि उन लोगों की लिस्ट दे दें जिनको कॉल्स आ रही हैं, और आप जो हैं वो लिस्ट आप जहन में रखेंगे, अपनी पार्टी अपनी टीम के साथ शेयर करेंगे, और उन लोगों को आप अपनी पार्टी में नहीं लेंगे। एक ब्रेक लेते हैं यहाँ पर और ब्रेक से वापस आएंगे तो जरा पैनामा लीक्स का मामला भी मुस्तफा कमाल साहब के सामने रखेंगे कि करप्शन और एहतसाब जिसके चर्चे हैं, जिसको लेकर मुहिम चलाने की बात कर रही हैं पॉलिटिकल पार्टीज, ऐसे में पाक सरजमीन पार्टी कहाँ स्टैंड करती है एक वक्फे के बाद। जी वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। पैनामा लीक्स के बाद मुख्तलिफ सियासी जमातों का रिएक्शन आने का सिलसिला जारी है, कल इमरान खान साहब का जलसा भी है लाहौर में, इसके अलावा कल से जमात इस्लामी भी करप्शन के खिलाफ अपनी मुहिम का आगाज करना जारी, मुलगीर एहतजाज का ऐलान भी कर चुकी है, पीपल्स पार्टी ने आज जलसा किया बिलावल भुट्टो जरदारी ने कोटली में, और उन्होंने भी इस मामले पर हुकूमत को आड़े हाथों लिया। मुस्तफ़ा कमाल साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि जो इतना बड़ा मसला है इस मुल्क का, करप्शन और खासकर पैनामा लीक्स, वजीर आजम के बच्चों के नाम आ जाना, सरमाया बाहर होना, ऑफशोर कंपनियों के अंदर होना, इस पे पाक सरजमीन का क्या मौकफ है? देखें जो है वो जो करंट सिचुएशन है, डेफिनेटली उसके ऊपर जो है वो कोई बिल्कुल शफाफ किस्म की तहकीकात होकर और उसका दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए, और ये डेफिनेटली ये एक सेंसिटिव इशू है वज़ीर आज़म और उनकी फैमिली के ऊपर है, तो उनके लिए भी बहुत अच्छा है कि उस चीज़ को ऐसे क्लियर करें कि पाकिस्तान में किसी को कोई जवाज़ ना बाकी रह जाए। लेकिन मैं इससे हटकर एक दूसरी बात करना चाहता हूँ, मैं ये कहना चाहता हूँ कि क्या इस वज़ीर आज़म को हटाकर दूसरा वज़ीर आज़म आएगा तो क्या करप्शन मुल्क में नहीं होगी? मुझे कोई जवाब नहीं, इसलिए कि आपका निज़ाम ऐसा है
कि आपने ओवर सेंट्रलाइज्ड वे ऑफ मैनेजमेंट है आपके, आप क्या करते हैं कि आप एक ही वजीर आजम वजीर आला मिनिस्टर को सारे अख्तियार पहले देकर सारे पैसे उसके डिस्पोजल पे देके और उसके बाद कहते हैं कि आप बिल्कुल आजाद हैं, जो चाहें करें, आप सैकड़ों हजारों अरब रुपए खर्च करें, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई नीचे का कोई सिस्टम नहीं है, कोई डिवोल्यूशन नहीं है। और उसके बाद जब वो सारी चीजें कर लेता है, डेफिनेटली जब उसके पास आप उसकी कैपेसिटी से ज्यादा ओवर सेंट्रलाइजेशन करेंगे तो वो मिसमैनेजमेंट करेगा, मिसमैनेजमेंट होगी, ब्यूरोक्रेसी खाएगी, लीकेजेस होंगी, सारी चीजें। उसके बाद जब वो कर लेता तो आप उसके पीछे नैब लगा देते हैं। पाकिस्तान में यह ड्रामा 70 सालों से चलता चला आ रहा है, काम नहीं चलेगा, निजाम ही इस तरह का है जो करप्शन को सपोर्ट कर रहा है और इदारे ऐसे आपको बनाने पड़ेंगे। इदारे नहीं मैडम, आपको आपको इन सारी इख्तियारात को और वसाइल को नीचे ग्रास रूट लेवल पे लाकर डिस्ट्रीब्यूट करना पड़ेगा, बजाय इसके कि 100 रुपए एक आदमी खर्च करे, 10 रुपए 10 लोग 10-10 रुपए खर्च करें, जहां का वो पैसा। एक मिसाल दूं मैं आपको छोटी सी, अगर आपके पास टाइम हो। सिंध के अंदर सिर्फ एजुकेशन में 42,000 स्कूल हैं, ठीक है, 42,000 स्कूल हैं। उसके उसकी अकाउंटेबिलिटी किसके पास है? एक चीफ मिनिस्टर के पास और एक वजीर तालीम के पास। उसके नीचे सारी ब्यूरोक्रेसी के लोग हैं और 400-500-600 लोग मिलकर ये सारे काम देखते हैं। मुझे बताइए, दो लोग जो कि अकाउंटेबल हैं लोगों के आगे, वो 42,000 स्कूल कैसे चला सकते हैं? ठीक है, और क्यों करप्शन नहीं होगी वहां पे? सही है, ये काफी काफी वैलिड नुक्ता है, काफी वैलिड आपकी आपकी एग्जांपल भी है इस हवाले से कि आप अकाउंटेबिलिटी का निजाम बेहतर बनाने की बजाय आप कह रहे हैं कि अगर इस्तीफा आ जाए तो उससे हल नहीं निकलेगा, वो अगला वजीर आजम आप कहते हैं, अगला कोई इंसान आएगा उस पोस्ट पे वो भी वही काम करेगा। एक एक आखिरी मामला मुस्तफा कमाल साहब आपके सामने मैं यहाँ इस प्रोग्राम में सवाल के जरिए रखना चाहूंगी, क्योंकि पिछले दिनों ये एक वीडियो आई और ये पता चला कि जी डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस का जो मुलजिम है खालिद शमीम, उसने एमक्यूएम को आड़े हाथों लिया। एमक्यूएम ने कहा कि जी हमारा तो मीडिया ट्रायल हुआ है, उन्होंने तर्दीद कर दी। रजा हारून साहब का उन्होंने नाम लिया, रजा हारून साहब के हवाले से जो बात की उन्होंने तर्दीद कर दी। लेकिन मैं यहां चाहती हूं, क्योंकि आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए, कि आपकी जात के हवाले से जो बात हुई है आप उस पर क्या कहना चाहते हैं, लेकिन उससे पहले ये जरा सुन लीजिएगा कि आपका नाम लेकर उसने कहा क्या था। मैं मुस्तफा कमाल साहब से अपील करना चाहता हूँ, जो कि मतलब के साहब का मतलब कि कराची के मेयर हैं और साहब का सैनेटर हैं, उनसे मैं अपील करना चाहता हूं कि मैं इस वक्त थोड़ा मुश्किल में हूं, मुझे उनकी मदद की ज़रूरत है, तो मादी का एहसान का बदला मैं मतलब कि मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि मादी का जो एहसान था उसका बदला अगर देना चाहें तो मुझे मेरी मदद करके उसका बदला उतार। मुझे इस्लामाबाद में रिहाइश की ज़रूरत है, जहाँ मैं हाउस अरेस्ट की एप्लीकेशन दे सकूं। हाँ, इस वक्त मलिक रियाज साहब के साथ काम कर रहे हैं और मैं हज़ार आपके लिए कोई मसला नहीं कि इस्लामाबाद पर मेरे लिए रिहाइश इंतज़ाम करना। गुजारिश है उस साहब से कि वो मतलब कि आवाम को और हकाम को बताएं कि मतलब कि जब वो इमरान डॉक्टर इमरान फारूक की बॉडी लेने मैयत लेने लंदन गए थे राबता कमेटी के हमरा, तो अल्ताफ हुसैन ने आप क्या कहा था? क्योंकि मैं स्कॉटलैंड को और पाकिस्तानी हकाम को बता चुका हूँ कि आप मतलब कि आपको ओपन थ्रेड दी गई थी। जी, खालिद शमीम ने जो कहा, मुस्तफ़ा कमाल साहब से बेहतर कोई शख्सियत नहीं है जो इस हवाले से क्लेरिफिकेशन दे सके। मुस्तफ़ा कमाल साहब, दो चीज़ें, एक तो वो रिहाइश और कह रहे हैं इस्लामाबाद में चाहिए, आप मदद कर दें, माजी का कौन सा एहसान था जिसका बदला उतारने की बात कर रहे हैं, वो कहते हैं आपके लिए तो मसला है नहीं, आप मलिक रियाज साहब के साथ काम कर रहे हैं। दूसरा, उन्होंने कहा कि वो जब आप डॉक्टर इमरान फारूक की बॉडी लेने के लिए गए थे तो अल्ताफ हुसैन ने जो आपको कहा था वो ज़रा आवाम को बता दें। मैं इससे पहले ये जिस दिन आई थी वीडियो उसके बाद मैं अपना ये स्टेटमेंट दे चुका हूँ। एक्चुअली ये बात सिंगल किसी एक दो लफ्ज़ पे नहीं होगी सारी, इसका एक पूरा एक बैकग्राउंड अगर मैं बात करूँगा तो उसकी पूरी एक जो है वो चीज़ है। तो मैंने जो है वो चूंकि ये एक वैसे ही बहुत ही सेंसिटिव केस है तो मैंने अपना स्टेटमेंट यही रखा है कि जब वक्त आएगा तो मैं सच बोलूंगा और फिर बहुत सारा सच है ना इसके हवाले से, तो अभी एट दिस मोमेंट जो है वो मैं इससे इस पर कॉमेंट करने से कासर हूँ और मेरा इसके ऊपर जो है वो इस वक्त को कोई कॉमेंट नहीं। अभी देखें आगे क्या होता आप है, जानते तो है ना, केस चल रहा है, सारी चीज़ें हो रही हैं।
वल इस वाली बात का भी जो है वो हाँ या नहीं जो है वो मैं जब टाइम आएगा मैं बताऊंगा, सारी चीजों पे पूरी गुफ्तगू करूंगा इंशाल्लाह ताला। ठीक है, चलें इसका तो जवाब दे दें क्योंकि इसमें आगे चल के वो क्लिप में मौजूद नहीं था, लेकिन जो हमने सुना कि अल्ताफ हुसैन साहब आपको खतरा समझते थे, तो बाकी पार्टी लीडर्स के हवाले से तो नहीं आपको कभी महसूस हुआ कि अल्ताफ हुसैन साहब के लिए आप खतरा हैं या वो एटलीस्ट इतना समझ रहे हैं? ये पूरा एक सब्जेक्ट है, आपको दो चार प्रोग्राम करने पड़ेंगे इसके लिए, मुझे एक लाइन में जवाब क्यों लेती है इसका? अच्छा, इसका मतलब है कि आपको कई बार ये महसूस हुआ? नहीं नहीं, मैं ये नहीं कह रहा, बिल्कुल कई मतलब राइट। चलें, बहुत बहुत शुक्रिया मुस्तफा कमाल साहब, आज प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद रहे। पाक सरजमीन क्या करने जा रही है, उनका मंशूर क्या है और आने वाले दिनों में क्या लाहे अमल है, इस हवाले से उनसे बात हुई। आज के लिए इतना ही, आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।